हेलो एवरीवन। आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वॉवेल यू। यू की साउंड होती है अ। इसके पहले हम वॉवेल ए ई आई ओ की साउंड को पढ़ चुके हैं। आज हम वॉवेल यू की साउंड को पढ़ेंगे। यू की साउंड होती है अ और बी की साउंड होती है ब। अब यू और बी को मिलाया तो बना अब। यू की साउंड अ और जी की साउंड ग। यू और जी को मिलाया तो बना अग। यू की साउंड अ और एन की साउंड न। यू और एन को मिलाया तो बना अन। यू की साउंड अ और टी की साउंड ट। यू और टी को मिलाया तो बना अट। अब सबसे पहले हमारा 2 लेटर का वर्ड बना है अब। अब हम अब के साथ कॉन्सोनेंट लेटर्स को मिलाकर पढ़ना सीखेंगे। सी की साउंड होती क अब कब। डी की साउंड होती ड अब डब। आर की साउंड होती र अब रब। टी की साउंड ट अब टब। एस की साउंड होती है स अब सब। पी की साउंड होती प अब पब। एच की साउंड होती है ह अब हब। अग। अब हम अग के साथ कॉन्सोनेंट लेटर्स को मिलाकर पढ़ना सीखेंगे। ब अग बग। ड अग डग। ह अग हग। ज अग जग। म अग मग। र अग रग। ल अग लग। अन के साथ अब हम कॉन्सोनेंट लेटर्स को मिलाकर पढ़ना सीखेंगे। ब अन बन। फ अन फन। न अन नन। प अन पन। र अन रन। स अन सन। अट। अब हम अट के साथ कॉन्सोनेंट लेटर्स को मिलाकर पढ़ना सीखेंगे। ब अट बट। क अट कट। ग अट गट। ह अट हट। न अट नट।